दोस्तों, मैं आप सबका मेज़बान वारिस अली बात। ये देखें माशाल्लाह, ये 10 पट्ठें खड़ी हैं, प्योर राजनपुरी, प्योर राजनपुरी गुलाबी होंठों वाली, गुलाबी कानों वाली माशाल्लाह। ये देखें भाई, ये जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह, ये जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगे। मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 034714815337। प्योर ही राजनपुरी है माशाल्लाह, गुलाबी होंठों में, गुलाबी कानों में। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह आपको आगे अच्छी अच्छी वीडियो दिखाएंगे, लाइक करें, शेयर ज़रूर करें। आपको अच्छी अच्छी वीडियो दिखाएंगे इंशाल्लाह। और भी अच्छे बकरियां खड़ी हैं, पट्ठें खड़ी हैं, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी चीज़ें हैं। ये प्योर ही राजनपुरी आप देख सकते हैं। ये 10 पट्ठे हैं, दांतों में ये दो दांत हैं। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मुनासिब प्राइस करेंगे। इनका 25-25 हज़ार मांग रहे हैं। मज़ीद कमी पेशी हो जाएगी, आप देख सकते हैं। मज़ीद भी कमी पेशी कर लेंगे। लंबी पूछड़ वाली है ये माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी चीज़ें हैं। ये प्योर ही राजनपुरी, प्योर राजनपुरी है। ये टॉप क्लास की बकरी है ये माशाल्लाह, ये आप देख सकते हैं। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मज़ीद भी कमी पेशी कर लेंगे इंशाल्लाह। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह 25-25 हज़ार इसका मांग रहे हैं। 25-25 हज़ार जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगी। प्योर ही राजनपुरी, गुलाबी कानों, गुलाबी होंठों वाली है, प्योर राजनपुरी है माशाल्लाह। ये 10 बच्चे हैं, 10 पट्टे 10। इस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मज़ीद भी कमी पेशी कर देंगे माशाल्लाह। ये देखें 5 ब्रीडर हैं, ये प्योर ही राजनपुरी, गुलाबी होंठों और गुलाबी कानों वाले हैं ये माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और प्यारे हैं। ये प्योर राजनपुरी हैं, 5 दाने ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है। ये इसी कुर्बानी पर तैयार हो जाएंगे माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह, ये इसी कुर्बानी पर तैयार हो जाएंगे। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मुनासिब प्राइस करेंगे इनकी। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 034714815337। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मज़ीद कर देंगे आपको। इनका 30-30 हज़ार मांग रहे हैं। ये जो 2 हैं ये 2 दांत हैं, और वो जो 3 खड़े हैं वो हीरे हैं, हीरे बच्चे हैं। इनका 30 हज़ार रुपये मांग रहे हैं, मज़ीद कमी पेशी भी कर देंगे इंशाल्लाह। ये प्योर ही राजनपुरी हैं, वाइट वाले प्योर राजनपुरी। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मज़ीद भी कमी पेशी हो जाएगी। 30-30 इनका मांग रहे हैं, मज़ीद कमी पेशी कर देंगे माशाल्लाह। प्योर राजनपुरी खूबसूरत बकरे हैं, आप देख सकते हैं।